आप देख रहे हैं मेरा चैनल 5G ब्लॉग्स। मैंने आज मंगाया है फ्लिपकार्ट की तरफ से ये Realme XT 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा VOCC फास्ट चार्जिंग 3.0। चलिए देखते हैं कैसा है ये। देखते हैं कैसा है ये। देखिए कैसा ये इसके साथ इन्होंने दिया है, इसके साथ इसका केस और कुछ गाइड है। और ये देखिए ये ब्रांड न्यू फोन Realme XT वाइट कलर के साथ। और देखते हैं इन्होंने क्या क्या दिया है अंदर। ये फास्ट चार्जिंग 3.1 और ये केबल और ये पिन। देखते हैं मोबाइल के बारे में, मोबाइल में क्या अच्छी चीजें। देखते हैं कि खुल रहा है। काफी सुंदर दिख रहा है ये वाइट कलर Realme XT। वीडियो हो जाएगा, स्टार्ट करते हैं इसे। हाँ टाइम बताओ। देखते हैं अभी ये खुल रहा है। ये देखिए ब्रांड न्यू फोन Realme XT विद 64 मेगापिक्सल बैक क्वाड कैमरा। चलिए देखते हैं कैमरा की इसकी। यहाँ पे अल्ट्रा 64 करते हैं और देखते हैं इसकी फोटो। इसको देखते हैं इसकी फोटो। काफी बढ़िया फोटो इसकी बैक कैमरा से। बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर अगले वीडियो में आएंगे नए अनबॉक्सिंग के साथ। धन्यवाद।